मित्रों, अभी बारिश भी हो रहा है और गर्मी भी हो रही है। तो ये जब डबल सीजन होता है तो सामान्य तरह सर्दी, खांसी, बुखार आना, वायरल हो जाना, ब्रोंकाइटिस हो जाना, ये आम बात है। तो इसके लिए हम हैवी एंटीबायोटिक देते हैं तो ये रोग मिटने की जगह और लंबा खींचता है। तो जब ऐसी कंडीशन हो जाए तो आप होम्योपैथिक में पल्सेटिला, नेट्रम्यूर एंड इपिकेनम का उपयोग कर सकते हैं।